हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका अपना दोस्त पाकर वीडियोग्राफी यूट्यूब चैनल से। तो आज हम जा रहे हैं माया डैम की तरफ। सो जाते जाते ही बीच में जो आबशार हैं कारुंजर पहाड़ के, वो हम आपको दिखाते जाएं। ये आप देख सकते हैं कारुंजर पहाड़ से आबशार आ रहे हैं। ये देख सकते हैं। तो फाइनली हम माया डैम पे पहुंच चुके हैं। ये आप देख सकते हैं, सामने है माया डैम। तो अभी हम माया डैम पे पहुंच चुके हैं। कारुंजर पहाड़ का खूबसूरत मनाजिर है ये, आप देख सकते हैं। माया डैम, माया वाटरफॉल भी कहा जाता है इसे, देख सकते हैं आप।